तो हाय गाइस, कैसे हो आप लोग। मैं फिर से आ गया हूँ। वेलकम टू बॉन्ग डायरी। और ये आपका हरिद्वार का या ऋषिकेश का बोल सकते हैं पार्ट 2 है। तो हम खा पी कर बाहर आ गए हैं। हम फिर से हमारा सफ़र शुरू करेंगे। ये बात बोलकर एक गाना याद आ गया, जिंदगी एक सफ़र है सुहाना। तो हमको अभी करना है, देख सकते हैं आप। अभी पूरा एकदम चूड़ा पर पहुंचना है। वहाँ पर एक ऋषिकेश का मंदिर है, शिव जी का, वो दिखेंगे हम।